गुड इवनिंग दोस्तों मैं अगले वीडियो लाने में थोड़ी देर कर दिया हूँ और उसके लिए सॉरी। अब डेली 2-3 वीडियो पहले कोशिश करूँगा कि 2-3 वीडियो बन सके। और दोस्तों मेरे अगली वीडियो नहीं देखे हैं तो आप देख सकते हैं, यहाँ पे है, आप जाके देख सकते हैं मेरे चैनल में ज्ञान गुरुजी 07 को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इस तरह का वीडियो मैं डालते रहता हूँ अपने चैनल पे। नॉलेज से किसी भी प्रकार की जानकारी हो तो आप कमेंट बॉक्स में बोल सकते हैं, आपके लिए मैं वीडियो बना सकता हूँ। और हाँ दोस्तों, मैं अगली वीडियो में इंग्लिश की टाइपिंग आपको दिखाया था, कैसे फ़ोन में आप से इंग्लिश की टाइपिंग आप कर सकते हो। और मैंने भी बताया कि फ़ोन में इंग्लिश टाइपिंग करने में कोई दिक्कत भी नहीं होती है। तो अब हिंदी आपको टाइपिंग करके मैं दिखाऊंगा अपने फ़ोन पे। हिंदी में थोड़ी बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, लेकिन इतनी भी दिक्कत नहीं होती कि आप सीख ना पाओ। आप आराम से सीख सकती हो, हिंदी भी टाइपिंग कर सकती हो आराम से। तो हिंदी का भी टाइपिंग आपको करके मैं दिखाऊंगा अभी। तो अभी मैं अपने एप्लीकेशन में जाऊंगा, इसका नाम है टाइपिंग स्पीड टेस्ट। उसको मैं ओपन करूंगा। तो दोस्तों अब ये मेरा ओपन हो चुका है। यहाँ से मैं हिंदी सिलेक्ट कर लूँगा। मैं रेमिंगटन गेल में करता हूँ, तो रेमिंगटन में हिंदी में करते हो तो हिंदी में, तो रेमिंगटन गेल में मैं सिलेक्ट कर लूँगा। हिंदी से थोड़ा हार्ड है रेमिंगटन गेल, तो रेमिंगटन गेल अगर सीख लिए तो आप हिंदी आराम से भी कर लोगे। बात एक ही है, थोड़ा बट कुछ फ़र्क है बटन में। तो आपके लिए मैं एक PDF भी दे दूँगा, उसके कोड सब। रेमिंगटन के लिए कीबोर्ड अलग होता है। अभी रेमिंगटन गेल थोड़ा फेमस है, जो ऑनलाइन जो काम होता है वो उसके लिए यूज किया जाता है रेमिंगटन गेल कीबोर्ड। और स्क्रिप्ट वो अधिकतर SSC एग्ज़ाम के में पूछा, अगर टाइपिंग ले आता है तो स्क्रिप्ट में लिया जाता है SSC के एग्ज़ाम में। और कुर्ती देव तो अभी ऑफिशियल हिंदी नहीं हुआ, वो आप अगर टाइप करते हो तो कुर्ती देव में आपको रेड कलर की आ जाती है, तो समझ लो कि वो रॉन्ग है, गलत है। तो आप रेमिंगटन गेल में आप अगर टाइपिंग करते हो तो रेमिंगटन गेल में आप टाइपिंग करो, क्योंकि उसी में अभी फ़िलहाल ऑफिशियल हिंदी वही है, उसी में एग्ज़ाम लिया जाता है और ऑनलाइन में उसी का यूज किया जाता है अभी। तो दोस्तों चलिए मैं आपको दिखाता हूँ और टाइपिंग करके रेमिंगटन गेल में गेल कीबोर्ड में। ये मैंने एक पैराग्राफ सेलेक्ट कर लिया है। और यहाँ से मैं अपना टाइमिंग भी सिलेक्ट कर लूँगा, कितने टाइमिंग का मैं करूँगा टाइपिंग। 5 मिनट का मैं टाइपिंग सेलेक्ट कर लिया है। अब स्टार्ट करते हैं दोस्तों। आप ध्यान दीजिए, स्क्रीन की तरफ ध्यान दीजिए। गलत होती है तो आप अगर मेरा एक भी वर्ड गलत होती है तो समझ लीजिए कि आप वो कीबोर्ड से नंबर की से लिया गया, नंबर की में वो नहीं लेता है, मोबाइल में नहीं लेता है, उसी में सिस्टम में लेता है, मोबाइल में नहीं लेता है। तो उससे कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है दोस्तों। आप 10% नहीं लेता है, 90% आपके मोबाइल से पूरा कंप्लीट है। 10% नहीं लेता है, 10% आप छोड़ दीजिए। कभी कभार आप वो जाके सिस्टम में जाके कैफ़े में आराम से 1 घंटा कीजिएगा तो आराम से वो हो जाएगा आपका। चलिए दोस्तों, आप तो हो गया, 5 मिनट आपको करके दिखा रहा हूँ यहाँ पे। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना टाइपिंग। तो दोस्तों गलत ले लिया, ये ऐसे ही होता है, आप घबराइए मत, ऐसे ही होता है, ये गलत ले लेता है ऑटोमेटिक। मैंने बताया ना 10% आप गलत कर लेता है फ़ोन पे। तो ये सही ले लिया। देखिए पहले मैं हर्षी दिया, फिर खो दिया, और नहीं गया, गलत हो गया। तो यही है 10%, जो मैंने बताया ना आपको वही है, रॉन्ग बता देता हूँ। इसमें वही है बी बी ना
टी है ये यहाँ से दबाने की बात नहीं है दोस्तों, वो ऑटोमेटिकली रहता है। अगर रेविंगटन में आप सीखना चाहते हो तो आराम से आप सीख सकते हो। मैं उसके लिए पूरा वीडियो बना दूँगा, उसके सब की आपको मतलब कीबोर्ड में बताऊँगा कौन सी की में कौन सा होता है, क्या लगता है। ये व्हाट्सएप भी ना वैसे मतलब लिया था, तो मैं उसके लिए वीडियो बनाऊँगा अलग से। मैं एग्ज़ाम में दिया है, मैं रेविंगटन गेल का एग्ज़ाम दिया था पटना में, तो इंग्लिश से ज़्यादा मैं हिंदी में आया था। अभी क्या मतलब सब कोई बोलता है कि इंग्लिश आसान है, इंग्लिश आसान है, हिंदी कठिन है अभी रेविंगटन में। लेकिन दोस्तों मैं अपना बात बताता हूँ कि मैं इंग्लिश से ज़्यादा हिंदी में लेके आया हूँ। ये यहाँ से इसीलिए यहाँ से बुद्धिमानों का देने वाली ताली पर आँखें आँखें % आपका बन जाएगा, इसमें दिक्कत नहीं है आपको। सर आप मतलब उस जो सब नहीं होता है 10% तो आप उसमें आराम से जाकर कैफ़े में आराम से कर सकते हो। 1 घंटा कर लोगे, वही कुछ 10 रुपये 20 रुपये लेते हैं, ज़्यादा कुछ नहीं। सिस्टम बताऊँ दोस्तों तो एक भी गलत नहीं होता, ऑटोमेटिक कुछ ऐसे वर्ड है मतलब लेते नहीं है मतलब ये मतलब बात हो गया, बात सही है, ये बात ले ली हाथ को प्रैक्टिस तो हो जा रहा है। सिस्टम देने का ज़रूरी नहीं है आपको, इतना कुछ ऐसा खर्च करने ज़रूरी नहीं है, आप आराम से कम साधन सीख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ दोस्तों देखिए गलती के कारण मेरा स्पीड घटी है यार, एक्यूरेसी भी घटी है। एक्यूरेसी तो घटेगा ही, जब एक्यूरेसी घटी है तो स्पीड तो ऑटोमेटिक घट ही जाएगा। यहाँ मेरा 20 रॉन्ग हो गया है, 47 करेक्ट है। तो यहाँ मेरा स्पीड 21, एक्यूरेसी 81। तो यहाँ मेरा मतलब एक्यूरेसी इतना कम है इसीलिए स्पीड कम है। और एक्यूरेसी अच्छा होता ना दोस्तों तो ऑटोमेटिक स्पीड भी बढ़ जाता। तो वही मतलब थोड़ा दिक्कत है इसमें, ज़्यादा दिक्कत नहीं है, इससे आपको कोई दिक्कत नहीं होगा ज़्यादा। तो दोस्तों मैंने आपको हिंदी भी टाइपिंग करके दिखा दिया, आई होप आपको अच्छा लगे।
मेरी वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए दोस्तों, लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए जिसको मतलब ज़रूरी है, तो भी थोड़ा समझ लें मेरे बातों को। ज़्यादा पैसा खर्चा करने की ज़रूरी नहीं है। आप छोटे मोटे खर्चा मतलब छोटे मोटे चीज़ मतलब OTG ले लिए अपना, कीबोर्ड वही कुछ 250-200 में आएंगे और OTG आपका 30-40 100 के अंदर ही तक मिल जाएंगे आपको। तो वही 200-300 खर्चा करने में आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो दोस्तों चलिए इतना ही आज तक। इससे पहले मैंने चैनल में सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए फटाफट। इस तरह की वीडियो मैं लाता रहता हूँ आपके लिए। धन्यवाद दोस्तों।